इतना खूबसूरत वाटरफॉल तो आप जानना चाहेंगे कि ये कहाँ पर स्थित है। ये स्थित है देहरादून के लच्छीवाला नेचर पार्क में, जहाँ पर हम देख सकते हैं अलग अलग वैरायटी के बहुत सारे पेड़ लगाए गए हैं जिनको अभी हाल ही में मेंटेन किया गया है। आप साथ देख सकते हैं कि इनकी जड़ें भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं जो सबकी आंखों को अपनी तरफ मोह रही थी। यहाँ पर आप अपनी फैमिली के साथ 4-5 घंटे बिता सकते हैं, अपने घर से खाना लेकर आ सकते हैं और यहाँ बैठकर फैमिली के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बाय।